अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कहते हैं कि इश्क और जंग में सब कुछ जायज़ होता है, लेकिन आजकल के नौजवानों ने न जाने क्या क्या रूप इश्क को दिए हुए हैं। कोई उसे मिसयूज़ भी कर रहा है और किसी ने तूफ़ान बदतमीज़ी की इंतहा मचाई रखी है इश्क के नाम। कोई कहता है कि इश्क एक ऐसा नशा है कि जिसमें इंसान डूब कर उसको जान सकता है कि इश्क क्या है, इश्क आखिर होता क्या है। इस नाजुक से मौजू पर बहुत से शायर और बहुत से अदीब बहुत कुछ कह गए। दरअसल इश्क एक ऐसा जज्बा है जो पा लेने की ख्वाहिश नहीं करता, बल्कि ये जज्बा है जो ना किसी के जोर पर चलता है, बल्कि ये एक ऐसा जज्बा है जो सिर्फ देना जानता है और जो महबूब की तमाम तर ख्वाहिशात पर कुर्बान कर देने का नाम है। अगर हम सब इश्क के इस हकीकी मायने को समझ जाएं, तो दुनिया में ना इश्क बदनाम हो, ना माशूक बदनाम हो इश्क करने वाला। इश्क दो चीज़ों से मिलकर अपने मराहिल तय करता है, उनमें एक आशिक है और दूसरा माशूक। माशूक के बिना इश्क का तसव्वुर ऐसा है जैसे पानी में रहकर खुश्क रहने का तसव्वुर। अब आप सोच सकते हैं कि पानी में रहकर खुश्क रहने का तसव्वुर कैसा है। एक ऐसी बेखुदी है कि जिसमें हक, यकीन, सच्चाई, एतमाद को सदाकत और सफाए कल्ब की चाशनी में बार बार गंधक किया जाता है। यानी जैसे पारा को मुस्तफा करने के लिए पहले इसको इस कदर तपिश दी जाती है कि वो अपने तमाम तर अज्जा से मुंतशिर हो जाता है। जिस वक्त इसका वजूद तपिश की ज्वार में अपनी हस्ती को खाक कर देता है, तब उसके बतन से एक नए वजूद का जहूर होता है और वही पारे मुस्तफ़ा यानी कशीदा पारा कहा जाता है। ना बिना कशीदे के इसकी मिसाल एक बदतरीन जहर की सी होती। सब्र किया दर्द सहे, तेरी चौखट पे बैठे रहे, भूले हम भूले तुम और जमाने की सुनते गए। मेरी तुमने ना सुनी कभी, क्यों मैं तुमको पुकारूं। आंसू बैठे कैद पलकों पे, कैसे इनको बहाऊं। इश्क किया मैंने हाँ, मैं हारा मैं हारा मैं हारा। इश्क किया मैंने हाँ, मैं हारा मैं हारा मैं हारा। तूने कहा जो मैंने किया वो, अब क्या गिला है तुझे। हम तो हुए जोगी, तस्बीह तेरी कर हासिल हुआ क्या हमें। टूटी तस्वीरें कैसे जोड़ू मैं, झूठे दावे कैसे तोलू मैं। इश्क था सच्चा मगर तुम बेजान थे, काश कभी तू समझता मुझे। धीमी धीमी आहटे तेरी जो जख्म दिल में छुपाए बैठे, कैसे इनको मिटाऊं। इश्क किया मैंने हाँ, मैं हारा मैं हारा मैं हारा। इश्क किया मैंने हाँ, मैं हारा मैं हारा मैं हारा।